हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको बताऊंगा किस तरह से आप अपने पोको X3 प्रो को जो कि डेड हो चुका है आप उसको फिक्स कर सकते हैं। तो बिल्कुल आसान तरीका है जिसको फॉलो करते हुए आपका जो पोको X3 प्रो है वो 100% जो डेड है वो ओके हो जाएगा। तो ये देख सकते हैं मेरे पास जो मोबाइल है वो पोको X3 प्रो है। तो आपने करना क्या है, आपने जो इसका पावर बटन है आपने उसको दबाए रखना है कुछ देर के लिए, और आपके जो मोबाइल की बैटरी है वो बिल्कुल ड्रेन होनी चाहिए, ठीक है। और आप ये देखिए, अगर पावर ऑन करके आप चेक कर लेंगे आपके मोबाइल की जो बैटरी है वो डेड है या नहीं। तो अगर तो मोबाइल को प्रेस करने से आपको जो नोटिफिकेशन लाइट है उसका इंडिकेटर शो होता है, तो मतलब इसकी जो बैटरी है वो बिल्कुल डेड है। तो दूसरा तरीका इसका ये है कि आप जो चार्जर है वो उसके साथ अटैच करें और यहाँ पे देखें कि आपको इंडिकेटर शो होता है या नहीं। ठीक है, अगर नहीं शो होता तो आपने पावर बटन को उससे दबाए रखना है। और उसके बाद आपने करना क्या, आप भी देख सकते हैं कि मेरा जो मोबाइल है वो रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा, तो इसका मतलब है मोबाइल डेड है। तो चार्जर लगाने से भी हमें कुछ भी शो नहीं हो रहा। तो बस आपने करना पहला स्टेप ये है कि आपके मोबाइल की जो बैटरी है ड्रेन होने दें। अगर 2-3 दिन उसको ऐसे ही रख दें ताकि मोबाइल की बैटरी जो एक बार ड्रेन हो जाए, उसके बाद हम नेक्स्ट इसके प्रोसेस पे चलेंगे। और मोबाइल की बैटरी ड्रेन जब हो जाए तो आपने करना क्या है, अपने मोबाइल को चार्जर के साथ कनेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपने वॉल्यूम डाउन और पावर के बटन को 5 से 6 बार दबाना है और छोड़ देना है, फिर दबाना है और फिर इसको रिलीज़ कर देना है। आपने ये प्रोसेस जो है 3 से 4 बार या 5 बार आपने ये प्रोसेस को रिपीट करना है। तो इससे क्या होगा कि आपके जो पोको X3 प्रो है जो डेड हो चुका है, इंशाल्लाह वो इस पर जो चार्जिंग है वो आपको इस पे शो हो जाएगी और आपका मोबाइल जो है वो ऑन हो जाएगा। तो ये देखें हमारे पास अभी इसकी जो चार्जिंग है वो हमें शो हो चुकी है। तो अब हमारा मोबाइल जो है वो ऑन हो जाएगा। इसको आपने चार्ज होने देना है, कम से कम आपने 5 मिनट इसको लगे रहने देना है। 5 मिनट के बाद आप जो अपने मोबाइल को पकड़ें और फिर आप इसको पावर ऑन करके चेक करें कि आपका मोबाइल जो है वो फिक्स हुआ है या नहीं। तो अभी मैं चेक कर लेता हूँ मेरे मोबाइल की बैटरी कुछ चार्ज हुई है, तो फिर मैं इसको पावर बटन को दबाए रखता हूँ, देखता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि अभी मेरा जो इसका जो बूट है वो शुरू हो चुका है। तो मतलब मेरा पोको X3 प्रो इस प्रोसेस से जो फिक्स हो चुका है। तो आप भी अपने मोबाइल को इस तरह जो है वो ठीक कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।